हेलो गाइस, तो आज हम सीखेंगे कि हाउ टू ऐड कस्टम रिंगटोन इन ओप्पो फ़ोन। ठीक है, अब पहले तो आपको गूगल पे जाके कोई सी भी रिंगटोन सॉन्ग वगैरह आपको डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, बाद में आपको जाना है सेटिंग में थोड़ा स्क्रॉल करके आपको जाना रहेगा साउंड एस वाइब्रेशंस पे। साउंड एस वाइब्रेशन पे स्क्रॉल करके जाना होगा रिंगटोन पे का सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स पे। अब जैसे आपने जो सी भी क्या बोलते हैं गूगल से डाउनलोड करी होगी लिंक, वो आपकी यहाँ पे आ जाएगी। बाद में आप सेलेक्ट करके वो क्या बोलते हैं आपके रिंगटोन पे ये एक बार आप चेक करके भी देख लीजिएगा। ऐसे ही बहुत फ़ोन में होते हैं तो आप कर लेना है। ठीक है, ऐसी यही प्रोसेस आपको अपने फ़ोन में करना होगा। ठीक है गाइस, बाय बाय।